अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबके। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और सेफ़ होंगे। और आजकल जैसा सीज़न चला हुआ है, कोविड की दूसरी वेव आ गई है और सारी दुनिया में दोबारा से लॉकडाउन लग रहा है बहुत सारी जगहों पे, बहुत स्ट्रिक्ट भी लग रहा है कुछ जगहों पे। और इसके अलावा एक और जो ड्रॉबैक है वो ये है कि सिर्फ कोविड ही नहीं बल्कि वेदर भी चेंज हो रहा है, जिसकी वजह से फ़्लू और खांसी, नज़ला, ज़ुकाम ये भी बहुत कॉमन हो गया है। और चूँकि इनके सिम्पटम्स जो हैं वो यूजुअली सेम होते हैं, इस वजह से लोग परेशान हो जाते हैं बहुत। और है भी टेंशन वाली बात, ज़ाहिर है। तो आज हमने बात करनी ही इसी चीज़ पर है कि खांसी, नज़ला, ज़ुकाम या फिर फ़्लू या फिर रिकवरिंग फ्रॉम कोविड, तो इसके लिए क्या न्यूट्रिशन हम लोगों की बॉडी को हमें प्रोवाइड करना चाहिए, या फिर वो न्यूट्रिएंट्स जो कि लेने चाहिए ख़ास तौर पे। दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे इसको। सबसे पहले हम बात करेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप हेल्दी हैं इस वक्त, तो आपको अपनी क्या न्यूट्रिएंट्स रखने हैं, क्या न्यूट्रिएंट्स बॉडी के अंदर लेने हैं, क्या डाइट रखनी है। या फिर खुदा ना खास्ता अगर आपको इनमें से कुछ भी हुआ है, तो फिर आपने अपनी डाइट को कैसा रखना है, ठीक है, कौन से न्यूट्रिएंट्स ऐड करने हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रिवेंशन की, क्योंकि ये सबको पता है कि एहतियात जो है वो इलाज से बेहतर है। तो सबसे पहली चीज़ जो जहन में रखने की है वो ये है कि एसओपीज़ फ़ॉलो करें प्लीज़, जो कि गवर्नमेंट ने बताए हुए हैं, इम्पोज किए हुए हैं। लेकिन डाइट के हवाले से जो मैं इस वीडियो में बात करूँगी वो बहुत नेसेसरी होगा, पहली चीज़, और दूसरा बहुत समराइज़ होगा, ठीक है। थोड़ी ही देर में मैं कोशिश करूँगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर कर लूँ और इस तरीके से इंशाल्लाह बताऊँगी कि आप लोगों के लिए फ़ॉलो करना बहुत आसान हो जाएगा। और ज़्यादातर उन चीज़ों के बारे में बताऊँगी जो हम नॉर्मली जो डाइट ले रहे होते हैं, हम उनमें इंक्लूड नहीं करते और यूजुअली वो हमसे छूट रही होती हैं, ठीक है। और अब बात कर लेते हैं डाइट की। तो डाइट के हवाले से सबसे पहली चीज़ जो जहन में रखने की है वो ये कि इवन इफ़ अगर आपको अभी अल्हम्दुलिल्लाह कोई सिम्टम्स नहीं है इस तरह के, नज़ला, खांसी, फ़्लू वगैरह कुछ भी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, ना आपकी फ़ैमिली में किसी को है, उसके बावजूद भी आपको अपनी डाइट इस तरह की रखनी है, एनर्जी इस तरह की प्रोवाइड करनी है बॉडी के अंदर, न्यूट्रिएंट्स इस तरह के प्रोवाइड करने हैं कि आपकी बॉडी जो है वो तैयार रहे खुदा ना खास्ता इस तरह की किसी भी सिचुएशन के लिए। सही है, जब आपकी बॉडी में रिज़र्व अच्छे होंगे, जब आपकी बॉडी न्यूट्रिएंट वाइज हेल्दी होगी, तो अगर इस तरह का कुछ भी होता है तो आपकी बॉडी उससे फ़ाइट आसानी से कर लेगी बनिस्बत उस पर्सन के जिसकी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स के रिज़र्व भी नहीं है, न्यूट्रिएंट्स बॉडी में इतने नहीं जमा हुए हुए, ना ही एनर्जी की इनटेक उसकी अच्छी थी, ना उसका वेट स्टेटस इस तरह का था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जहन में रखनी है। सबसे पहली चीज़, 3 मील्स अ डे, लंच, सबसे पहले ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर, ठीक है। तो ये 3 मील्स तो हैं, आपने लेने ही लेने हैं, जो आपके बेसिक एनर्जी के सोर्स होते हैं। इसके अलावा क्या चीज़ ऐसी आपको ऐड करनी है वो है, सबसे पहले हम बात करेंगे ओमेगा फैटी एसिड्स की। अब ओमेगा फैटी एसिड्स को सिंपली समझने के लिए हम ये देख लें कि ये एक फॉर्म ऑफ फैट है, ठीक है, गुड सोर्स ऑफ, हम लोगों की बॉडी के लिए एक अच्छी सोर्स समझी जाती है। अब ये ऐसा फ़ैट नहीं होता, ज़रूरी नहीं ऐसा फ़ैट हो जो हमें तेल या घी की तरह लगे। ये डिफरेंट चीज़ों में पाया जाता है और ज़रूर फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम नट्स की बात करें तो नट्स में ये ओमेगास पाए जाते हैं। लेकिन अगर हम जब नट्स खाते हैं तो हमें अपने मुंह में तेल महसूस नहीं होता, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसमें फ़ैटी एसिड नहीं है, उसमें फ़ैटी एसिड मौजूद है। सोर्सेज़ की भी हम बात करेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। अभी हम बात कर लें उन चीज़ों की जो कि हमें ऐड करनी है, ठीक है। ओमेगा फैटी एसिड्स की बात हो गई, और इसका एक बेनिफिट ये भी होता है कि ये सोजिश या जिसे हम इन्फ्लेमेशन कहते हैं, उसमें भी हेल्प आउट करता है। इसके अलावा लंग्स जो है हम लोग की, फेफड़े, उसकी आउटर लेयर जो है वो फ़ैट सेल से बनी हुई होती है, फ़ैट सेल्स मेजर कंपोनेंट होता है। तो बॉडी को ऐसा सोर्स ऑफ फ़ैट प्रोवाइड करना जो बॉडी के लिए फ़ायदेमंद है, तो उसके लिए खाना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और इसके अलावा ये हार्ट हेल्थ में काम करता है, दिल की हेल्थ को अच्छा करने के लिए, सही है, ओमेगास जो हैं वो काम करते हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर हम देखें ना, तो ये सब इंटरलिंक्ड हैं। जो आजकल का सीज़न चल रहा है, जो आजकल का माहौल चल रहा है, उसमें इन सारी चीज़ों के, लंग्स, हार्ट, इन सब चीज़ों के गिर्द ही बीमारी घूम रही है, ठीक है। तो नेक्स्ट चीज़ जो हम बात करेंगे वो है मिनरल्स और वाइटामिन्स। अच्छा, मिनरल्स और वाइटामिन्स सिर्फ इसलिए ज़रूरी नहीं होता कि वो बॉडी में सिर्फ फंक्शन कोई ऐसा प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि अननेसेसरी है।
वो बहुत मेजर मेजर फंक्शंस भी करते हैं। फॉर एग्जांपल बी विटामिन एनर्जी की प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। तो मिनरल्स और विटामिन्स का लेने का सबसे बेस्ट जो तरीका है वो है फ्रूट्स और वेजिटेबल्स। तो कलरफुल फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स अपनी डाइट में इंक्लूड करें। स्पेशली जो मैं दो विटामिन्स के नाम लूँगी वो है विटामिन सी और विटामिन ई, जो कि एज अ एंटीऑक्सीडेंट भी काम करता है। तो उसकी सोर्सेज की भी हम अभी आगे बात कर लेंगे कि कौन कौन सी सोर्सेज हैं। अब बात कर लेते हैं सोर्सेज की, फूड सोर्सेज की। तो ओमेगास की सबसे अच्छी सोर्स जो होती है वो है फ़िश। किसी भी तरह की फ़िश आप ले सकते हैं, सैल्मन, सुरमई, टूना फ़िश, जिसे कुछ एरियाज़ में बाम मछली भी कहा जाता है। तो फ़िश हमें पता चला बहुत अच्छी सोर्स है ओमेगा फैटी एसिड्स की। इसके अलावा नट्स की बात करें तो वॉलनट बहुत अच्छी और रिच सोर्स है ओमेगास की। तो आप एक दिन में 3 से 5 दाने ले सकते हैं। फ्लैक्स सीड्स और चिया सीड्स, फ्लैक्स सीड्स जो हैं वो अलसी के बीज कहलाते हैं। वो भी बहुत अच्छी सोर्स होते हैं। चिया सीड्स जो कि तुखमरंगा कहलाते हैं। ये दोनों जो है वो आप पानी के साथ भी ले सकते हैं या किसी चीज़ के साथ मिला के भी ले सकते हैं खाने की। सही है। तो ओमेगास की बात हो गई। इसके अलावा फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स जितने भी सीजनल फ्रूट्स आ रहे हैं, कीनू, मौसम्बी, अनार, कीवी वगैरह, ये सारे जो हैं एटलीस्ट आपने दिन में 2 फ्रूट्स तो लेने हैं। 2 फ्रूट से क्या मुराद है? फॉर एग्जांपल मीडियम साइज़ का जो फ्रूट होता है, जैसे ऑरेंज या एप्पल के साइज़ का जो फ्रूट है वो एक फ्रूट कहलाता है या एक सर्विंग कहलाती है। तो इस तरह अगर आपने एक ऑरेंज या एक एप्पल लिया तो एटलीस्ट आपने दिन में इस तरह की 2 सर्विंग्स लेनी है। और जो बड़े साइज़ के होते हैं, फॉर एग्जांपल अगर बड़े साइज़ का अनार है तो वो आप हाफ़ क्वांटिटी में ले लें तो वो एक सर्विंग काउंट होती है। ठीक है। तो फ्रूट्स की बात हो गई। और वेजिटेबल्स जितनी भी सीजनल वेजिटेबल्स हैं जो कि पका के ख़ास तौर पे खाने वाली हैं, आजकल जो आती हैं सर्दियों में बहुत अच्छी अच्छी वेजिटेबल्स आती हैं। तो पका के खाने के अलावा भी जो कि रॉ वेजिटेबल्स जो रॉ खाई जाती हैं, फॉर एग्जांपल क्यूकम्बर वगैरह, कैरेट, तो ये अगर आपको सैलेड अलग से बना के नहीं भी खानी, सैलेड बना के खाएं तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आपको अलग से सैलेड की प्लेट बना के नहीं खानी तो आप कोई एक वेजिटेबल लेके अपने खाने के साथ रख लें, फॉर एग्जांपल क्यूकम्बर या कैरेट, और खाने के साथ साथ खा सकती हैं। ठीक है। अब बात कर लेते हैं केयर की। अगर आप खांसी, नज़ला, ज़ुकाम या बलगम या फ्लू इस किस्म की किसी भी सिचुएशन में मौजूद हैं तो उसमें फिर क्या डाइट रखनी है, क्या न्यूट्रिशन लेना है। तो सिम्टोमेटिक केयर से क्या मुराद है कि उस वक्त हर एक बंदे को अगर फॉर एग्जांपल फ्लू होता है एक फैमिली मेम्बर को और उससे दूसरे फैमिली मेम्बर को लगता है तो उन दोनों के भी सिम्टम्स बाज़ों का चेंज होते हैं। तो सिम्टोमेटिक केयर से यही मुराद है कि एक की चीज़ जो है वो दूसरे पे फॉलो नहीं की जा सकती। ये जो है वो जर्नल गाइडलाइंस हैं। ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ जिसका हमें ध्यान रखना है वो है हाइड्रेशन। बॉडी में पानी की कमी बिल्कुल भी नहीं होने देनी है ऐसी सूरत में। और हाइड्रेशन का सबसे बेहतरीन तरीका जो है वो पानी पीना है। एटलीस्ट दिन में 8 से 10 ग्लास जो है वो पानी पिए। इसके साथ साथ क्लियर ब्रॉथ या सूप, मतलब यखनी या सूप वगैरह भी लिए जा सकते हैं, लेकिन उसमें आर्टिफिशियल विनेगर या सॉसेस वगैरह नहीं इस्तेमाल करने। ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट चीज़ जो है, हमने पहले बात की थी कि दिन में 3 मील्स जिसमें ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर आता है। ये मैं स्नैक्स जो है ना, स्नैक्स को हटा के बात कर रही हूँ, मील्स की बात कर रही हूँ। तो अब ऐसी सिचुएशन में होता ये है कि खाना नहीं खाया जा रहा होता, जो हमारी यूजुअल इनटेक होती है फॉर एग्जांपल लंच के अंदर, तो वो कम हो जाती है या डिक्रीज़ हो जाती है। तो ऐसी सिचुएशन में ये करना है कि दिन में एटलीस्ट 4 से 5 मील में अपने खाने को डिवाइड कर लें। खाने की बात कर रही हूँ मैं। ठीक है। खाने को एटलीस्ट 4 से 5 मील में डिवाइड कर लें जो आप यूजली वैसे खाते थे, सिवाय उन चीज़ों के जो कि अवॉइड करनी है उसको हटा के सारी चीज़ें जो है वो 5 मील्स में डिवाइड कर लें, स्मॉल मील्स में। उसके बाद जो है फुली कुक्ड मील्स लेने हैं आपने। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अंडर कुक्ड खाना जो है वो नहीं खाना। अगर आप मीट की बात करें, चिकन की बात करें, तो मेक श्योर करें कि वो पूरी तरीके से अच्छी तरीके से पका हुआ है। अंडे की बात करें तो अंडा जो है अगर बॉयल्ड खा रहे हैं तो वो फुली बॉयल्ड हो। हार्ड बॉयल्ड एग हो जिसकी जर्दी भी पूरी पकी हुई हो, सफ़ेदी भी पूरी पकी हुई हो। या अगर आप ऑमलेट खा रहे हैं तो वो कम से कम तेल में बना हुआ और अच्छी तरह से पका हुआ हो। हाफ़ फ्राइड एग जो है वो ऐसी सिचुएशन में अवॉइड करें। क्यों? क्योंकि बॉडी में ऑलरेडी अगर फ्लू का वायरस या किसी भी तरह का वायरस मौजूद है जो कि बॉडी को नुकसान पहुंचा रहा है, तो आपकी बॉडी अंडर कुक्ड खाने के अंदर वो बैक्टीरियाज को अफोर्ड नहीं कर सकती, अभी उन बैक्टीरिया से फाइट नहीं कर सकती जो कि अंडर कुक्ड मीट या अंडर कुक्ड खाने में जाने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। सही है। तो प्रॉपर तरीके से खाना जो है वो पका हुआ हो।
तो हम अब जब हमने मील्स की बात की थी, तो मील्स के अंदर प्रोटीन, कार्ब्स और फैट, ये सब चीज़ें आपकी 4 से 5 मील्स जो आप लेंगे उसके अंदर कवर अप हो जाएंगी। नेक्स्ट और लास्ट चीज़ जो कि हमें जिसका ध्यान रखना है वो है स्लीप। आपका स्लीप पैटर्न जो है वो प्रॉपर होना चाहिए। कोशिश करें कि टेंशन ना लें और सुकून की नींद सोएं, तो आपकी बॉडी जो है वो जल्दी रिकवर करेगी। तो ये तो वो चीज़ें थी जो कि हमने बात की कि हमें ऐड करनी है या जिनका ध्यान रखना है। अब उनके बारे में बात कर लेते हैं जो कि अवॉइड करनी है। तो प्रोसेस फूड, जो कि पैकेट के खाने होते हैं, जो बाज़ औक़ात उन पे लिखा हुआ भी होता है कि ये प्रोसेस फूड है, तो वो अवॉइड करना है। फ्राइड फूड अवॉइड करना है, डीप फ्राइड या फिर वैसे खाने जिनके अंदर तेल बहुत ज़्यादा होता है वो बिल्कुल भी नहीं खाना है ऐसी सिचुएशन में। एक्स्ट्रा शुगर, ऊपर से डाली हुई चीनी अवॉइड करनी है। आर्टिफिशियल स्वीटनर्स अगर कोई लेता है तो वो अवॉइड करना है। और लास्ट चीज़ जिसकी मैं बात करूँगी वो है कैफ़ीन। कैफ़ीन जो है वो कॉफ़ी और चाय में पाई जाती है। तो ये अवॉइड करने का रीज़न ये है कैफ़ीन का, कि कैफ़ीन को हमारी बॉडी से निकलने के लिए एक्स्ट्रा पानी रिक्वायर होता है, ठीक है? वो नॉर्मली जो हमारी बॉडी में खाना जा रहा होता है वो एक सर्टेन अमाउंट ऑफ वाटर के साथ बाहर निकल जाता है। लेकिन जब कैफ़ीन हम लेते हैं और बहुत ज़्यादा इंटेक ले रहे होते हैं, तो उसमें बॉडी को एक्स्ट्रा पानी लगाना पड़ता है उसको बॉडी से एक्सक्रीट आउट करने के लिए। तो इस सेंस में कैफ़ीन जो है वो नुकसान पहुंचा सकती है। सही है, तो ये बात हो गई हमारी केयर की। सो गाइज़, एंड में मैं यही कहूँगी कि अगर आप इनमें से किसी भी चीज़ का शिकार हैं, तो जहाँ पे भी आप दिखा रहे हैं, जिस हॉस्पिटल में भी, उनकी दी हुई गाइडलाइंस को ज़रूर फॉलो करें। वो बहुत इंपॉर्टेंट है फॉलो करना। इसके अलावा अपनी फूड और डाइट का भी ख्याल रखें, क्योंकि अल्टीमेटली यही चीज़ है जो आपको हेल्थ की तरफ लेके जाएगी, ठीक है? सो गाइज़, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएँ। लाइक एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली, क्योंकि आजकल ये बहुत फैला हुआ है तो शायद किसी के काम आ जाए। थैंक यू सो मच। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।